Next we are going to start today electric potential due to an electric dipole on its equatorial position. And in previous class, we have already discussed about the electric potential due to an electric dipole on its axial position, on its axis, right? So today we are going to start the derivation of electric potential and what would be the electric potential due to an electric dipole on its equatorial position. So let's discuss quickly. Let's suppose this is the electric dipole minus Q. And center to center distance plus Q. The distance between these two charges is 2a from their center to center. Let's suppose the midpoint or center point is O, and a vertical line which is passing through the midpoint of the dipole or from its center O is called its equatorial position. So this vertical line, which is perpendicular to the center O, is called equatorial position. At any point P, we need to find the total electric potential. So simply I'll be just writing Vp total means Vp we need to find. What we'll do, we know that between O to A distance will be A and O to B distance will be A. Yes, the total distance is 2A, O is the midpoint. So if I need to find the total electric potential, what should be the concept for this? We should find the electric potential due to each individual charge. And after that, we need to add them algebraically, and hence we'll be obtaining the total potential. Why algebraically? Why not vector sum? Because electric potential is a scalar quantity, not a vector quantity. So simply by obtaining the result or by obtaining the formula or expression for electric potential due to each individual charge, we'll find at point P, and after that we'll be adding them by simple algebraic rules, plus minus whatever would be there. So minus Q would be substituted directly as minus Q, plus Q will be substituted directly as plus Q. Got it? So all right, we are going to do that. We have not given the distance between A to P and B to P, so we need to assume what we have given is the 2A distance only and minus Q plus Q only. So let's suppose due to point A, at point P, the distance between them, A to P, I have assumed as R. And if I am assuming, okay, let it be, this is the distance R. If this distance is R, then what should be this distance? This should be hypotenuse since it is the perpendicular. So hypotenuse can be R square plus A square. I have assumed this one is R. OP distance, I have assumed as R. So hypotenuse, this AP distance should be under root of R square plus A square. And similarly, VP distance will also be by symmetry. Hypotenuse, this is R, this is A. So hypotenuse, it means VP distance will also be R square plus A square. We got this one. All right. So let's check it. Now, the first point, what we are going to do here, step number one. First, the electric potential at point P due to charge minus Q placed at point A will be given by VA, or you can write V1. VA is equals to KQ by R. So K into charge, which charge? Minus Q.
divided by the distance between the charge and point P where we need to find the electric potential. So it should be the AP distance. AP distance is how much? Under root of R square plus A square. So I have written directly R square plus A square. This is the equation number one. Done. Similarly, second, the electric potential at point P due to the charge plus Q placed at a distance B will be given by VB is equals to K plus Q upon the distance between B and P, BP, which is equals to under root of R square plus A square. Then equation number two. Hence, step number two, VP total or simply VP will be given by adding them algebraically. We get VA plus VB, it means minus KQ upon under root of R square plus A square plus KQ upon under root of R square plus A square. Bole to cancel out, would become zero. So hence VP total, VP on equatorial point will become zero always. So learn this formula directly. There will be no potential at all on the equatorial position of the electric dipole system. No electric potential lies. Got it? So it will be same working as like the point P is lying at infinite. Just because at infinite what we assume? The electric potential is zero. So similarly here, the electric potential came zero on the equatorial position, while it was not so on axial position. So that was the derivation. That was the simplest thing. So if you'll be just keeping some two things in mind, that the distance should be same and charges are opposite, obviously they will be cancelling out. So answer should be zero. How many of you understood this derivation? So now we need to find the electric potential due to an electric dipole at any general point P. तभी आपको क्या बोल दिया गया है कि आपको एक डायपोल दिया गया और इस डायपोल से आपको किसी भी रैंडम पॉइंट, पहले तो हमने इक्वेटोरियल पे ले लिया, एक्सिस पे ले लिया, अब हमें क्या करना है, किसी भी रैंडम पॉइंट, मान लीजिए यहां पे ये कोई पॉइंट है पी, तो आपको इस पी पर इस माइनस क्यू और इस प्लस क्यू के कारण क्या फाइंड करना है आपको, टोटल इलेक्ट्रिक पोटेंशियल. तो फिर से उस माइनस क्यू और क्यू को ज्वाइन कर दे ताकि हम इसके डिस्टेंस के बारे में बात कर सके. आपको बस इतना गिवन है कि जो सेंटर से डिस्टेंस है वो आपको गिवन है कि सेंटर से डिस्टेंस पी पॉइंट की आर डिस्टेंस है. पी पॉइंट की सेंटर से डिस्टेंस कितनी देर के आर. तो लेट्स सपोज दिस इज द पॉइंट पी और इस सेंटर पॉइंट की, सेंटर नजर आ रहा है, दिस इज द सेंटर पॉइंट ओ, दिस इज ए, दिस इज बी एंड द होल डिस्टेंस इज टू ए. अच्छा, this is given r distance. और आपको बोल दिया गया है कि let's suppose this OP distance is making an angle theta from the axis of the what? Dipole axis. या electric dipole moment vector के साथ ये कितना angle बना रही है, ये आपको given है. P vector के साथ the angle formed by the OP vector is R vector. OP vector is theta. तो अब इसको हम यहाँ पे मैंने बोल दिया कि R vector है जिसका magnitude कितना हो जाएगा R. तो यहाँ पे मैंने इसको मान लिया R1 vector, इसको मान लिया R2 vector. तो इसको करने के दो तरीके हैं, ठीक है? एक तरीका जिसके अंदर direct assumptions चलती है और एक तरीका जो proper होता है. तो मैं दोनों तरीके बताता हूँ आप लोगों को.
ताकि आपको कंफ्यूज ना हो। सबसे पहले तो प्रॉपर तरीका देखेंगे, फिर शॉर्टकट देखते हैं इसका। माइनस क्यू से प्लस क्यू पे इसकी ये डायरेक्शन होती है किसकी, पी वेक्टर की, बोले तो इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट की। सो दिस इज द डायरेक्शन ऑफ पी वेक्टर, इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट पी वेक्टर की। अगर ये पी वेक्टर है और वेक्टर फॉर्म में इफ यू आर रिप्रेजेंटिंग ऑल ऑफ ऑल द थिंग्स, लेट्स सपोज दिस इज, दिस वन इज आर वन एंड दिस वन इज आर टू, आर वन वेक्टर आर टू वेक्टर, एंड क्लियरली इफ आई एम रिप्रेजेंटिंग vector and these distances are represented in terms of vector, then this AO distance should be A vector. So A vector किस direction में है? First A के लिए ये A की direction किधर से किधर होनी चाहिए? A से O की तरफ, क्योंकि P vector की direction A to B है। इसी तरह से O से B क्या जो A distance है उसका अगर vector form में लिखना होगा तो A vector की direction क्या होगी? O B vector। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं here A vector is given by AO vector is equals to OB vector, A के direction में, ठीक, in the direction of, along the same direction of P vector, या AB vector, ठीक है, P vector या AB vector के along। अब क्या करेंगे साहब इसके अंदर हम? सबसे पहले हम लगाएंगे इसके अंदर कौन से रूल, हमारे वेक्टर्स के रूल, ठीक है। तो वेक्टर्स के रूल क्या बोलते हैं, आर वन वेक्टर आर वेक्टर ए वेक्टर, एक ट्रायंगल नजर आना चाहिए आपको, ओ बी पी। सो सेफर या पहले सबसे क्या पहले करते हैं, नेट पोटेंशियल निकाल लेते हैं, फिर उसमें जो रिक्वायर्ड होगा उसको हम वेक्टर हेल्प से निकालेंगे। देखते हैं यहां पर, Here, अब मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, VP total should be given by VA plus VB। अगर इनके मैग्नीट्यूड वाइज बोलेंगे तो सिंपली इनको R1 लिखा जाएगा, सिंपली इसको R लिखा जाएगा, सिंपली इसको R2 लिखा जाएगा, ठीक है। So VA plus VB होना चाहिए, A पर जो चार्ज है उसके कारण P पर पोटेंशियल, B पर जो चार्ज है उसके कारण P पर पोटेंशियल। So, A पर कितना चार्ज है, माइनस क्यू, और इससे डिस्टेंस हमने क्या एज्यूम कर रखी है, आर टू, और B पर कितना चार्ज है, प्लस क्यू, उस पर डिस्टेंस, उससे डिस्टेंस B की कितनी एज्यूम कर रखी है, आर वन, गिवन क्या है, आर डिस्टेंस, और क्या गिवन है, थीटा। तो हमारा आंसर, फाइनल आंसर इट शुड बी आर थीटा, इनफैक्ट आपको पी गिवन है एक्चुअल में, तो अगर आर गिवन नहीं होगा तो पी गिवन होगा, तो आपका फिर फाइनल आंसर पी और आर की टर्म, आर तो गिवन है, ओपी डिस्टेंस तो गिवन रहेगी आपको, 2a भी गिवन रहेगी, तो ये दो चीजें तो गिवन रहेगी सही, तो थीटा है, तो आपका आंसर a थीटा r की टर्म्स में या p की टर्म्स में फाइनली ऑब्टेन करना है, r1 r2 we have assumed। सो हियर va, va का मतलब क्या हो गया, द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ड्यू टू चार्ज p, अलग अलग कर देता हूँ, वैसे मैं चाह रहा था यही कर दूं लेकिन फिर कुछ लोगों को तकलीफ नहीं हो जाए तो यहाँ पे मैं अलग से कर लूं। सिंस हियर va इज इक्वल टू, since here VA is equals to K minus Q upon R1 minus KQ upon R1 is equals to electric potential at point P due to charge minus Q. Equation number 2. Similarly, second VB is equals to K प्लस का Q अपॉन R1, बोले तो KQ by R1, सॉरी KQ by ये R2 ले रखा है मैंने तो इसको मैं R2 लूंगा, ये R1 लिया हुआ है तो इसको R1, so KQ by R1 is equals to electric potential at point P due to charge plus Q, इसको दे दी equation number third, ठीक है। B वाले से R1 बोली गई है, A वाले से R2 बोली गई है, आप आपके इच्छा जो ले सकते हो, doesn't matter at all। R1, R. Now, substituting these two from 2 and 3 into equation number 1. So, by 2 and 3 into 1, we get, kya milega humko? VP is equals to minus K
KQ upon R2 plus KQ by R1. कॉमन ले लिया मैंने KQ, तो ये मेरे पास हो गया 1 upon R1 प्लस का 1 upon R1, और फिर बाद में माइनस है तो इसको मैंने थोड़ा सा तमीज से लिख दिया 1 upon R2. इक्वेशन नंबर 4. सिंस वी हैव अज्यूम द R1 एंड R2, सो नाउ वी नीड टू सब्स्टिट्यूट द वैल्यू R1 एंड R2. अब इस जगह से ही दो मेथड चलते हैं आपके यहाँ पर. तो सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, शॉर्ट मेथड समझा देता हूँ और लॉन्ग मेथड को नेक्स्ट क्लास के अंदर समझाता हूँ, क्योंकि अभी उतना टाइम रहेगा नहीं. तो पहले मैं सोचा था कि लॉन्ग मेथड को समझाता हूँ. देखिए अब यहाँ पे शॉर्ट मेथड क्या होता है. हमने क्या किया, ये दिखाने के लिए इतना बड़ा दिखाया है, ये इतना बड़ा होता नहीं. आपको पता है कि डाइपोल तभी बोला जाता है कि जब दो अपोजिट चार्जेस सेम मैग्नीट्यूड के बहुत पास सिचुएटेड हो, यानी कि ये इतने भी दूर नहीं है, ये इतने से ही पास है, या इससे भी और पास बोला जा सकता है, माइनस क्यू प्लस क्यू, और इससे किसी जनरल पॉइंट पर आप फाइंड कर रहे हो. तो ये अब आपको समझ में आ जाना चाहिए कि इस तरह की कुछ सिचुएशन हम फाइंड कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, इस जगह पर, ये ऐसी ऐसी और ऐसी. तो आप देखेंगे कि ऑलमोस्ट ये तीनों लाइन बहुत ज्यादा डिफरेंट नहीं है अगर लेंथ वाइज बोलूं तो. इसको ऐसे समझिएगा कि अगर ये है, ये डिस्टेंस है, ये पॉइंट है और ये पॉइंट है, थोड़ा सा सिस्टम को छोटा करते हैं, प्लस क्यू, तो देखिए यहां पर ये सिस्टम मैंने बना दिया, माइनस क्यू प्लस क्यू, बीच में पॉइंट ओ, ये ए, ये बी. तो हम क्या कर रहे हैं, यहां से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं इस पर, बी से ए की तरफ. तो उससे होगा क्या, यानी कि शॉर्ट वाले से लॉन्ग वाले की तरफ, कि ये जो डिस्टेंस हुई यहां से लेकर के यहां तक, ये जो हमने ड्रॉ किया, ये डिस्टेंस तो ऑलमोस्ट बिल्कुल ही और ज्यादा इक्वल हो जाएगी. यानी कि इस टाइम जो आर वन, ये यहां से यहां तक चल रहा था, और ये जो केवल R2 था और ये जो केवल R था, ये तीनों के तीनों डिस्टेंस इस जगह से लेकर इस जगह तक ये पूरी की पूरी क्या हो चुकी है, इक्वल. तो हमने क्या किया, वी आर गोइंग टू ड्रॉ अ परपेंडिकुलर ऑन इट. तो लगने को ये काफी बड़ी डिस्टेंस नजर आ रही है इस डायग्राम में, लेकिन ये है एक्चुअल में बहुत छोटी. तो ये डिस्टेंस भी अब किसके बराबर हो गई, आर के बराबर, ये भी डिस्टेंस आर के बराबर हो गई. तो बेसिकली सबसे लॉन्ग कौन है, आर टू, ये सबसे शॉर्ट कौन है, आर वन. तो ये वाली डिस्टेंस आप समझ लो कि ये R1 है, तो ये डिस्टेंस भी R1 हो गई और ये डिस्टेंस भी R1 हो गई इस पॉइंट से जहां पर हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया. तो इसको B के बाद मैंने इस पॉइंट को N बोल दिया. तो NP डिस्टेंस इज आल्सो R1 और BP डिस्टेंस इज आल्सो R1, लेकिन AP डिस्टेंस थी टोटल R2. तो AP डिस्टेंस थी R2, यहां से यहां तक की डिस्टेंस, उसमें से NP डिस्टेंस हो गई है R1, तो रिमेनिंग डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए, R2 माइनस R1. तो ये वाली जो डिस्टेंस बच रही है वो कहलाएगी क्या, R2 माइनस R1. क्लियर. और अगर कोई पूछे कि R, ये सब ये R1 या ये जो हमने NP है, तो हम इसको ऐसे बोल सकते हैं, NP इज ऑलमोस्ट इक्वल टू, इस पॉइंट को भी कुछ नाम दे देता हूं M, NP is almost equals to, MP is almost equals to, BP is equals to, आप बोल सकते हो R. क्यों, इस सिचुएशन कुछ ऐसी है ये वाली. तो ये मैं क्या बोल रहा हूं, कौन से मेथड के लिए, शॉर्ट डायरेक्ट. तो ये R1 या R, R1, R2, तो ये सब क्या बन चुके, R, R, R. इसको थोड़ा सा सॉल्व कर ले हम, तो क्या बन जाएगा, VP is equals to KQ R1 R2 अपॉन R2 माइनस R1. तो देखो यहाँ पर R2 माइनस R1 ये दिख रहा है, अगर ये दिख रहा है और इसके अंदर, क्योंकि ये एंगल थीटा है, तो ध्यान से देखिएगा, ये एंगल थीटा होगा तो ऑलमोस्ट ये एंगल भी थीटा माना जा सकता है शॉर्ट के लिए. अगर ये एंगल थीटा था तो ये एंगल भी क्या मान सकते हैं, थीटा. इस चीज को समझिएगा बस. तो ये एन, ये बी और ये ए, तो ए एन डिस्टेंस हमारे पास है आर टू माइनस आर वन, ठीक, और ए बी डिस्टेंस है हमारे पास 2a. इसी को अब थोड़ा एनलार्ज फॉर्म में यहां पे दिखना स्टार्ट हो जाना चाहिए, जिसको मैं फिर से यहां पे बना रहा हूं.
ये हो गया 90 डिग्री, ये हो गया थीटा, ये ए, ये बी, ए बी डिस्टेंस 2a और ये आपके ये वाली डिस्टेंस है ए एन। तो आप बता सकते हैं क्या कि ए एन डिस्टेंस क्या होनी चाहिए इन टर्म्स ऑफ थीटा? जल्दी से, ये 90, ये थीटा, ये 2a, ये 90, ये थीटा और ये डिस्टेंस 2a, 90 और थीटा वाली डिस्टेंस, 90 और ये वाली डिस्टेंस है आपकी ए एन। ये देखो, ये थीटा पे ए लिखा हुआ है, इस पे एन लिखा हुआ है और यहाँ बी लिखा हुआ है, तो ए एन शुड बी इज इक्वल टू 2a cos थीटा। बोलो होगा कि नहीं होगा? यस और नो एवरीवन, क्विकली। 2a का कंपोनेंट थीटा की साइड में, 2a का कंपोनेंट थीटा की साइड में 2a cos थीटा, लेकिन ये ए एन तो किसके बराबर है? R2 - R1, तो R2 - R1 को मैं क्या लिख सकता हूँ? 2a cos थीटा। तो मैं क्या लिखूंगा यहाँ पर? हियर बाय ज्योमेट्री, हियर बाय ज्योमेट्री क्या R2 - R1 इज ऑलमोस्ट इक्वल टू 2a cos थीटा एंड R1 इज इक्वल टू R2 इज ऑलमोस्ट इक्वल टू R। दिस इंप्लाइज दैट R1 R2 is almost equals to r square. By substituting these values, I'll be getting Vp is equals to KQ, R2 minus R1 bole to 2a cos theta upon R1 into R2 r square. फिर से इसको देख के कुछ कुछ होता है, जल्दी बोलो yes or no. Yes sir. क्या हुआ? Q into 2a, P. वेरी गुड। तो ये बन गया हमारा आंसर, केपी कॉस थीटा अपॉन आर स्क्वायर। अगर इसी चीज को, फाइनल आंसर आ चुका है हमारा क्या? केपी कॉस थीटा अपॉन आर स्क्वायर। थोड़ा सा इसका एक एक दो फॉर्मेट और लिख देते हैं। तो हमारे पास फाइनल आंसर आ चुका है, केपी वीपी इक्वल्स टू के क्यू कॉस थीटा अपॉन आर स्क्वायर। अब हमें पता होता है कि यार a डॉट b, a वेक्टर डॉट b वेक्टर इज इक्वल्स टू ए बी कॉस थीटा होता है, kp आएगा वहां पे, kp cos थीटा, ओ सॉरी, हां थैंक यू थैंक यू, kp cos थीटा अपॉन r स्क्वायर। हमें पता है a वेक्टर डॉट b वेक्टर क्या होता है? ab cos थीटा। इसके अंदर से, इस फॉर्मेट के अंदर ध्यान से देखें तो a का काम कर रहा है p, लेकिन b कुछ भी नहीं है। तो मैंने क्या किया, इस पूरे को मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया r से। उससे फायदा क्या हुआ मुझे, इसको मैंने ऐसे लिख दिया kpr cos थीटा और r स्क्वायर इनटू r r क्यूब। तो यही फॉर्मेट मेरा कन्वर्ट हो गया किसमें? k p वेक्टर डॉट r वेक्टर अपॉन r क्यूब। तो मैंने एक और दूसरा फॉर्मेट ऑब्टेन कर लिया vp का। सो आई एम हैविंग two formulas of Vp in simple, K P cos theta upon R square is equals to K P vector dot R vector upon R cube. This is the total electric field at point P at any general position. ठीक है, तो अब आप देख लीजिए, अगर बिल्कुल इस थीटा को, ये जो यहां से 30 डिग्री 60 डिग्री पे नजर आ रहा है, अगर मैं यहाँ पे बिल्कुल वर्टिकली रख दूंगा तो कॉस कितना हो जाएगा? 90, और कॉस 90 कितना होता है? जीरो। यानी इक्वेटोरियल पे आंसर क्या जाना चाहिए? जीरो। आया भी था, इससे पहले ऑप्टेन किया था, इससे पहले ऑप्टेन किया था। और एक्सिस पे कर दूंगा तो थीटा कितना हो जाएगा? जीरो, कॉस 0 1। आंसर क्या जाएगा? केपी अपॉन आर स्क्वायर, केपी अपॉन आर स्क्वायर। एक्सिस पे यही आंसर आया था, यस और नो एवरीवन? यस सर। ये रहा जनरल पॉइंट, इसलिए जनरल।